हेलो गाइस, आज हम आपको बताएंगे फ़ोन रिंगटोन कैसे चेंज करते हैं। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। को अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना है। साउंड एंड वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। रिंगटोन पर क्लिक करना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें।